साइंस कहती है सब कुछ एक बिंदु से शुरू हुआ, ए साइलेंट एक्सप्लोजन, द बिग बैंग, जहां से समय, आकाश और ऊर्जा जन्मी। ऋषियों ने भी यही कहा था, एको अहम बहुश्यामी, मैं एक हूं, मैं अनेक हो जाऊं। एक चेतना ने अपने अनुभव के लिए स्वयं को विभाजित कर लिया। बिग बैंग सिर्फ एनर्जी का विस्फोट नहीं था, वो था चेतना का स्वयं में प्रवेश। द मोमेंट व्हेन वननेस डिजायर टू सी इटसेल्फ एज मैनी। हर थॉट, हर एटम, हर सोल उसी एक अनंत ऊर्जा का टुकड़ा है।